और लफ्ज में दिल का दर्द समो दो, हुस्न गजल बन जाएगा। लफ्ज में दिल का दर्द समो दो, हुस्न गजल बन जाएगा। पत्थर को आंसू दे दो तो ताजमहल बन जाएगा। दोस्तों, पत्थरों को आंसू देने का शऊर और सलीका ताजमहल को बनाता है, लेकिन आज की सच्ची गजल है जो है वो दरअसल आंसुओं के जायके को महसूस करके शायरी में उसके उस जायके को ढाल देने के हुनर का नाम है ताहिर फराज। मैं जनाब ताहिर फराज से गुजारिश करूँगा। जनाब सदर जहाँ भी तशरीफ रखते हैं वहीं से मुझे इजाज़त दे दें। राज साहब, आपके शहर में, आपके दियार में, आपकी मौजूदगी में आपकी इजाज़त बहुत ज़रूरी है। एक बात ज़रूरी अर्ज़ करूँ कि पिछली बार भी यहाँ 3-4 साल पहले मैं हाजिर हुआ था इसी प्रांगण में, इसी आंगन में, तो ये मौसम बड़ा खूबसूरत है, लेकिन ज़्यादती हर चीज़ की ख़राब होती है। थोड़ा सा अगर हमारे सरों पे कुछ ढकने का इंतज़ाम हो जाता तो हाँ, लेकिन चलिए फ़िलहाल आपकी दुआओं का साया काफ़ी है इस मुशायरे के लिए। आप ताहिर भाई, सरों पर कुछ नहीं, हमारे ताज अजायब घरों में रखे। हाँ मामला यही है कि अब इससे बढ़ के सजा और क्या हमारी है, अब इससे बढ़ के सजा और क्या हमारी है, तुम्हारे दौर में जो जिंदगी गुजारी है। अब इससे बढ़ के सजा और क्या हमारी है, तुम्हारे दौर में जो जिंदगी गुजारी है। कराहता हुआ सूरज ये कह के डूब गया, वो जंग जीती हुई थी जो मैंने। अब इससे बढ़ के सजा और क्या हमारी है, तुम्हारे दौर में जो जिंदगी गुजारी। कराहता हुआ सूरज ये कह के डूब गया, वो जंग जीती हुई थी जो मैंने हारी है। नतमस्तक हर आदमी को होना पड़ता है, इसमें हिंदू मुसलमान सिख ईसाई की कोई कैद नहीं। मैं एक नई अलामत शायद पेश करता हूँ, मुलाहजा फरमाएं। मुट्ठी भर लोग होते हैं जो शर फैलाते हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद होती है जो संभालती है हालात को भी, सबको। मैं यही बात कहने की कोशिश करता हूँ एक नई अलामत के साथ। अब इससे बढ़ के सजा और क्या हमारी है, तुम्हारे दौर में जो जिंदगी गुजारी है। खिला हुआ तेरे माथे पे है जो काला गुलाब। क्या कहने, वाह वाह वाह। खिला हुआ तेरे माथे पे है जो काला गुलाब, बदी के बाग पे तनहा ये फूल भारी। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। खिला हुआ तेरे माथे पे है जो काला गुलाब, बदी के बाग पे तनहा ये फूल भारी है। देखिए, मेरा एक शेर है बहुत पहले के गजल में कि वो सर भी काट देता तो होता ना कुछ मलाल, अफसोस ये है उसने मेरी बात काट दी। अफसोस ये है उसने मेरी बात काट दी, हालांकि हम मिले थे बड़ी मुद्दतों के बाद, औकात की कमी ने मुलाकात काट दी। इसमें का आखिरी शेर और रह गया जो मैं सुना रहा था आपको, आखिरी शेर सुनाऊंगा, उसके बाद फिर एक ताजा गजल है जो मैं सुनाने आया हूँ, वो सुना जरूर सुनाना चाहूंगा आपको। बदी के बाग पे तनहा ये फूल भारी है,
नजर बचा के गुजरते हो, नजर बचा के गुजरते हो तो गुजर जाओ, नजर बचा के गुजरते हो तो गुजर जाओ। मैं आईना हूं, मेरी अपनी जिम्मेदारी। भाई बहुत अच्छे, बहुत अच्छे ताहिर भाई, क्या कहने, वाह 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 वाह। नजर बचा के गुजरते हो तो गुजर जाओ। मैं आईना हूं, मेरी अपनी जिम्मेदारी। असल में यही बस बचा है हमारे पास, बाकी तो अल्लाह भला करे सियासत का कि हमें तकसीम कर दिया है खानों में। लेकिन इस तरह के जो इवेंट्स हैं, इस तरह के जो हमारे सांस्कृतिक कार्यक्रम हैं, इसमें हम एक दूसरे के साथ बैठ के ज़रा देर को, एक शब को, एक शाम को, एक रात को ये भूल जाते हैं कि सुबह की जो खराबियाँ हैं, सुबह की जो फिक्रात हैं, वो उनसे ज़रा सी देर को हमें आज़ादी मिल जाती है। और यही वो महफिलें हैं जिसमें हिंदुस्तान का दिल धड़कता है। मौत सच है, ये बात अपनी जगह, मौत सच है, ये बात अपनी जगह, जिंदगी का सिंगार करते रहो। मौत सच है, ये बात अपनी जगह, जिंदगी का सिंगार करते रहो। नफा नुकसान होता रहता है, प्यार का कारोबार कर। जो मकसद है, जो मैसेज है, वो मुशायरे का और कवि सम्मेलन का। मौत सच है, ये बात अपनी जगह, जिंदगी का सिंगार करते रहो। नफा नुकसान होता रहता है, प्यार का कारोबार। आइए, जैसा मैंने अर्ज किया कि एक ताज़ा गज़ल है, मैं उसके साथ हाजिर हुआ हूँ। इंदौर में, जैसे और लोगों ने भी बताया, अनवर साहब ने बताया कि 1978 में वो आए थे, लेकिन शायद मैं उनसे भी पहले आया था, 1975 के आसपास, 74 में आया था। लेकिन लाने वाला यही शख्स था, ये भी जान लीजिए। ये मतलब कोलंबस है आपके शहर में, बहुत से लोगों को घूम बुलाने। तो मेरी जान, मेरा भाई, मेरा दोस्त रहा इंदौरी, उनके शहर में आके यकीनन मुझे खुशी होती है। और पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि मैं दयार गैर में नहीं हूँ, बल्कि अपने ही शहर, अपने ही लोगों के दरमियान हूँ। और ये शायद राहत की मोहब्बतें और क़ुर्बतें जो हैं, उसका ये एक ओवर कॉन्फिडेंस भी हो सकता है, लेकिन है तो है, मुझे अच्छा लगता है। शाम गम तुझसे जो डर जाते हैं, शाम गम तुझसे जो मतलब है गजल का, शाम गम तुझसे जो डर जाते हैं, शब गुजर जाए तो घर जाते हैं, शाम गम तुझसे जो डर जाते हैं, शब गुजर जाए तो घर जाते हैं, शब गुजर जाए तो घर जाते हैं। यूं नुमाया है ईगो, अब अना का भी हमें पास नहीं,
अब अना का भी हमें पास नहीं, वो बुलाते नहीं पर जाते हैं, वो बुलाते नहीं पर जाते हैं। वक्त रुखसत उन्हें रुखसत करने, क्या कहने, वक्त रुखसत उन्हें रुखसत करने, वक्त रुखसत उन्हें रुखसत करने, हम भी ताहद नजर जाते हैं। बहुत अच्छे, वाह वाह। हम भी ताहद नजर जाते। इस तरह की गजलें मुशायरों के लिए शायद मुनासिब नहीं लगती, लेकिन इंदौर है, मुझे ये गजल पढ़ी जा सकती है, मैंने इसलिए पढ़ी है। आपको अच्छी लग रही है, तो दो शेर आखिर के और सुनाना चाहता हूँ। इस गजल में दो शेर आखिर, हम भी ताहद नजर जाते हैं। पहला शेर जो मेरा इस गजल का पसंदीदा शेर है वो पेश करता हूँ। याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम, ये शेर खास तौर से, याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम, याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम, अपनी नजरों से उतर जाते, अपनी नजरों से उतर जाते। आखिरी शेर जो मुझे ऐसा गुमान है कि शायद मेरे मरने के बाद भी अगर कोई मेरा शेर जिंदा रह जाएगा या महफूज रह जाएगा आपके हाफजे में, तो शायद वो ये शेर भी हो सकता है। अपनी नजरों से उतर जाते हैं, याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम, अपनी नजरों से उतर जाते हैं, जिंदगी तेरे ताकुब में, ताकुब पीछा करना, जो मेरे हिंदी के दोस्त बैठे उनके लिए, जिंदगी तेरे ताकुब में, जिंदगी तेरे ताकुब में हम, जिंदगी तेरे ताकुब में हम, इतना चलते हैं के मर जाते हैं। बहुत अच्छे, बहुत। वाह, इतना चलते जिंदगी तेरे ताकुब में, जिंदगी तेरे ताकुब में हम, जिंदगी तेरे ताकुब में हम, इतना चलते हैं के मर जाते हैं, इतना चलते हैं के मर जाते हैं। बहुत अच्छे ताहिर भाई। अरे भाई ताहिर भाई, देखिए बड़े खुलूस, बड़ी मोहब्बत से लोग आवाज दे रहे हैं जी साहब। नहीं नहीं, मैं जरा सी इसकी आवाज़ थोड़ी सी मेरे लिए आसान कर दीजिए, मेरी कमज़ोर सी आवाज़ है, लेकिन इसको जरा सा, बहुत शुक्रिया। चलिए मैं पेश करूँ, हमारे बहुत से दोस्तों की फरमाइश है
خاص طور سے ابھی میں تھوڑی دیر کے لیے اترا تھا تو ایک خاتون یہاں تشریف رکھتی ہیں، وہ ہاں وہ بچی بیٹھی ہے اور ان کی والدہ، یعنی ماں اور بیٹی دونوں کی یہ فرمائش ایک ساتھ تھی، مجھے اچھا لگا۔ اصل میں میں یہ نظم جب پڑھتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں شاعری ہی نہیں کرتا بلکہ عبادت بھی کرتا ہوں، مجھے میرا ذاتی اپنا یہ خیال ہے۔ میں شروع کرتا ہوں، مجھے اجازت ایک بار آپ دے دیں تو میں مائی اس کا شیرشک ہے۔ جو لوگ پہلی بار یہ میرا گیت سن رہے ہیں، میری نظم سن رہے ہیں، ان کے لیے خاص طور سے یہ تحفہ ہوگا میری اس بار کی حاضری کا، اور منور رانا صاحب کی جو شخصیت ہے اور ان کی جو صدارت ہے آج، اس کے حوالے سے میں عرض کر دوں کہ چراغ سے چراغ جلتا ہے، انہوں نے بہت سے اشعار اپنی شاعری میں خاص طور سے ماں کو موضوع بنایا ہے۔ میرا بھی یہ ایک چھوٹا سا گیت ہے جو اس رشتے کی نظر ہے جس کے بارے میں میں یہ بھی عرض کروں کہ ہم زندگی بھر بھی اگر اس کے لیے شاعری کرتے رہیں، اس کی تعریف کرتے رہیں، تو شاید اس کے دودھ کا بھی حق ادا نہ کر پائیں۔ تو یہ ایک چھوٹا سا نذرانہ ہے اس ماں کے لیے جو سب سے بڑا رشتہ ہے میری نظر میں۔ امبر کی اونچائی، دھرتی کی گہرائی، امبر کی اونچائی، امبر کی اونچائی، دھرتی کی گہرائی، امبر کی اونچائی، دھرتی کی گہرائی، تیرے من میں ہے سمائی مائی۔ امبر کی اونچائی، دھرتی کی گہرائی، تیرے من میں ہے سمائی مائی او مائی۔ لائنے سنے، تیرا من امرت کا پیالہ، تیرا من امرت کا پیالہ، تیرا من امرت کا پیالہ، یہی کعبہ یہی شیوانہ، تیرا من امرت کا پیالہ، یہی کعبہ یہی شیوالا، تیری ممتا جیون دائی او ماں، جی چاہے کیوں تیرے ساتھ رہوں میں بن کے تیرا ہم جولی، جی چاہے کیوں تیرے ساتھ رہوں میں بن کے تیرا ہم جولی، تیرے ہاتھ نہ آؤں چھپ جاؤں یوں کھیلوں آنکھ میں چولی، جی چاہے کیوں تیرے ساتھ رہوں میں بن کے تیرا ہم جولی، تیرے ہاتھ نہ آؤں چھپ جاؤں یوں کھیلوں آنکھ میں چولی، یوں کھیلوں آنکھ میں چولی، پریوں کی کہانی سنا کے کوئی میٹھی لوری گا کے، کر دے سپنے سکھ دائی تیرا من امرت کا پیالہ، یہی کعبہ یہی شیوالا، تیری ممتا جیون دائی رشتے سب اچھے ہیں، سب بڑے ہیں، لیکن میں سمجھتا یہ ہوں کہ اگر آپ بھی بیٹھے میری بات کی تائید فرما دیں شاید کہ میں باپ ہوں، بھائی ہوں، بیٹا ہوں، شوہر ہوں، غور فرمائیں تو سارے رشتے گیو اینڈ ٹیک والے رشتے ہیں، کوئی بے غرض رشتہ نہیں ملے گا آپ کو۔ اللہ نے صرف ایک یہی رشتہ ایسا بنایا ہے جو بے غرض بے لوس رشتہ ہے، اور اس رشتے کی نظر میرا یہ پورا گیت ہے۔ میں یہ بند خاص طور سے پیش کرتا ہوں، سنسار کے تانے بانے سے،
संसार के ताने बाने से, संसार के ताने बाने से घबराता है मन मेरा, संसार के ताने बाने से घबराता है मन मेरा, घबराता है मन मेरा, इन झूठे रिश्ते नातों में बस प्यार है सच्चा तेरा। संसार के ताने बाने से घबराता है मन मेरा, घबराता है मन मेरा, इन झूठे रिश्ते नातों में बस प्यार है सच्चा तेरा, बस प्यार है सच्चा तेरा। सब दुख सुख में ढल जाए, सब दुख सुख में ढल जाए, तेरी बाहें जो मिल जाए, मिल जाए मुझे खुदाई। क्या कहने ताहिर साहब, जिंदाबाद, वाह वाह। ओ माई, जाड़े की ठंडी रातों में जब देर से मैं घर आऊं, ज़ाती तजुर्बा है, हो सकता है कि मेरे साथ आप शरीक हो जाएं। जाड़े की ठंडी रातों में जब देर से मैं घर आऊं, जब देर से मैं घर आऊं, हल्की सी दस्तक पर अपनी तुझे जागता हुआ मैं पाऊं। जाड़े की ठंडी रातों में जब देर से मैं घर आऊं, जब देर से मैं घर आऊं, हल्की सी दस्तक पर अपनी तुझे जागता हुआ मैं पाऊं, तुझे जागता हुआ मैं पाऊं। सर्दी सिठ ठहरती जाए, ठंडा बिस्तर अपनाए, मुझे देखे गर्म रजाए। आखिरी बंद, बहुत शुक्रिया, आपने इसको इतनी मोहब्बत से सुनते हैं आप और मुलाजा फरमाया, आपकी फरमाइशी और आपके हुक्म की तामील हो गई। आखिरी बंद मेरा है इस गीत का, कभी कभी जी चाहता है पता नहीं क्यों कि मैं बच्चा बन जाऊं और इस दुनिया की तमाम फिक्रों से निजात पा जाऊं, उसका आँचल पकड़ के, उसकी उंगली पकड़ के वो बचपन का सफ़र फिर से शुरू हो जाए। होता यह है कि जब वो चली जाती तब एहसास होता है कि क्या चीज़ चली गई, क्या कमी हो गई, और जब तक रहती हम ज़्यादा उसकी कदर नहीं कर पाते, ज़्यादा अहमियत उसकी महसूस नहीं होती। लेकिन जब मुझ जैसे लोग, उसको खोने वाले लोग उस मंजिल में आते हैं जिस मंजिल में ये मेरे एहसास जज्बात आखिरी बल की शक्ल में पेश करता हूँ। फिर कोई शरारत हो मुझसे, फिर कोई शरारत हो मुझसे, नाराज करूं फिर तुझको, फिर कोई शरारत हो मुझसे, नाराज करूं फिर तुझको, नाराज करूं फिर तुझको, फिर गाल पे थप्पी मार के तू सीने से लगा ले मुझको। फिर कोई शरारत हो मुझसे, नाराज करूं फिर तुझको, फिर गाल पे तप्पी मार के तू सीने से लगा ले मुझको, सीने से लगा ले मुझको। बचपन की प्यास बुझा दे, अपने हाथों से खिला दे, पल्लू में बंधी मिठाई। जिंदाबाद ताहिर साहब, वाह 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 वाह। फिर कोई शरारत हो मुझसे, नाराज करूं फिर तुझको, नाराज करूं फिर तुझको,
फिर गाल पे थप्पी मार के तू सीने से लगा ले मुझको, फिर कोई शरारत हो मुझसे नाराज करूं फिर तुझको, फिर गाल पे थप्पी मार के तू सीने से लगा ले मुझको, सीने से लगा ले मुझको, बचपन की प्यास बुझा दे अपने हाथों से खिला दे पल्लू में बंधी मिठाई।